हाय, तुम्हें भी कोल्ड और कफ हो रहा है? चलो रेमेडी बताती हूँ। 1 कप पानी लेना है एंड देन उसको बॉईल करना है। अब हम लेंगे जिंजर, जो कि एंटीऑक्सीडेंट एंड एंटी इन्फ्लेमेटरी होती है। इसके पीसेस कट करके इसको पानी में डालेंगे एंड इसी के साथ ही सिनेमन स्टिक भी एक डाल देंगे। 10 मिनट के लिए इसको बॉईल करने रख देंगे। अब स्टेनर से पानी को स्टेन कर लेंगे एंड देन वील ऐड अ मैजिक इंग्रेडिएंट, हनी। 1 टेबलस्पून हनी लेनी है एंड साथ में थोड़ा सा लेमन ऐड कर दो एंड रेडी है आपकी ये मैजिक इंस्टेंट रिलीफ रेसिपी। ये